क्या आपको पता है कि भारत के सबसे खतरनाक रेल रूट कौन कौन से हैं और यहां जाने में अच्छे अच्छे के पसीने छूट जाते हैं? तो आइए जानते हैं। इसमें नंबर 1 पे आता है सारथी घाट। कर्नाटक के सलेशपुर में ये रूट जितना सुंदर नजरों से भरा हुआ है, उतना ही ज्यादा ये खतरनाक भी है। सालों पुराना बना यह पुल, जहां अच्छे अच्छे लोग उसकी ऊंचाई देखकर कांप जाते हैं। इसमें दूसरे नंबर पे है पंबन ब्रिज। तमिलनाडु के रामेश्वरम से मंडपम तक बनाया पुल समुद्र से घिरा हुआ है। यह पुल 1985 में अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था, जिसकी लंबाई 2.3 किलोमीटर है। यह ब्रिज बहुत पुराना है, लेकिन ट्रेन बहुत आराम से चलती है। यह दुनिया के सबसे खतरनाक रूटों में से एक है। अगर आप भी भारत से हैं, तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।